स्पाइडरमैन ढोल बजा रहा है। स्पाइडरमैन ढोल बजाते रहो। अरे हमारी कार एरोप्लेन, पहले तुम एरोप्लेन देखो, बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और खूबसूरत भी। अरे हमारी कार, चलो ऊपर से तुम लोग देखो कितना खूबसूरत नज़ारा है। जैसा कि देख ही सकते हो बहुत अच्छा है। अब मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे हम एक रेस करवाते हैं। चलो पहले इस ब्लू कार की बारी। ब्लू कार गो। ओह माय गॉड, ये तो बहुत ज़्यादा दूर भाग गया। अब बारी इस रेड कार की। रेड कार तुम्हारी बारी। ओ तेरी, ये भी ज़्यादा दूर गई। अब ब्लू कार की बारी। ओह वाह, ये भी बहुत ज़्यादा स्पीड से गई। बारी इस वाइट कार की। गो वाइट कार। ओह ये दिखा भी नहीं वीडियो में, पर लेकिन वाइट कार ही आज का भी जीता होगा क्योंकि इसने बहुत ज़्यादा दूर तक फैसला कर लिया। अब बारी इस ब्लू कार की। देखते हैं, ओह शिट, ये ज़्यादा दूर नहीं गई। अब इस येलो कार की बारी। गो येलो कार। अरे यार ये तो गई ही नहीं। गो, ये बहुत स्लो स्लो चल रही है। ओह शिट, ये बहुत ज़्यादा फिसड्डी निकली। अब बारी इस बार ब्लू कार की। ब्लू कार, तुम्हें फर्स्ट टर्न है, जाओ और गो। ओह नो, पर ये रेड कार को ओवरटेक कर दिया इसने। अब बारी इस वाले पिंक कार की। ये तो और फिसड्डी निकला। ओ नहीं, इसने येलो कार की लगभग आगे निकल गई येलो कार के। चलो अब बारी इस स्पाइडरमैन में ये एरोप्लेन्स की। एरोप्लेन्स गो। ओह माय गॉड, एरोप्लेन भी बहुत दूर गया। अब बारी इस ग्रीन एरोप्लेन की। गो। अरे जाओ, नहीं गया ये भी। अब वापस बारी पिंक एरोप्लेन की, आई मीन ऑरेंज। ये एरोप्लेन सबसे आगे निकला। अब बारी इस वाले ग्रीन एरोप्लेन की। तो चलो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करना, चैनल पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, गुड बाय।